لبيك يا حسين لبيك يا حسين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين رحمة للعالمين الرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم وفرقانه الحميد وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم: والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين. صلوات پڑھیے گا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. محرم الحرام، ایام عزا کا آغاز ہو چکا ہے. چودہ سو بیالیس ہجری کا چاند نمودار ہو چکا ہے. غم اور علم کی خبر لے کر آیا، لیکن اس چاند کے نکلنے سے پہلے ہی ہر زبان پر یہی سوال تھا، ہر شخص یہی کہہ رہا تھا کہ کس طرح کا محرم آ رہا ہے، یہ کیسا محرم آ رہا ہے، کس طرح سے پرسا دیں گے، کس طرح سے ادا کریں گے، کس طرح سے فرش ادا جائیں گے. آئیے اس پر گفتگو ہوگی. لیکن اس سال میرا موضوع، میرا سبجیکٹ ہے رزق حسنا. رزق حسنا یعنی اچھا رزق. سورہ حج کی آیت نمبر 58 کی میں نے تلاوت کی ہے. سورہ حج قرآن مجید کا 22 سورہ ہے، جس میں اللہ تعالی ارشاد فرما رہا ہے: والذین ہاجروا فی سبیل اللہ، اور وہ لوگ کہ جو اللہ کی راہ میں ہجرت کرتے ہیں. تو پہلی چیز تو یہ کہ ہجرت ہو اللہ کی راہ میں. اور جب بھی ہم ہجرت کی بات کرتے ہیں تو ایک خاندان دکھائی دیتا ہے، جو کبھی مکے سے حبشے کو ہجرت کرتا ہے، تو کبھی مکے سے مدینے کو ہجرت کرتا ہے، تو کبھی مدینے سے کوفے کو ہجرت کرتا ہے، تو کبھی مدینے سے کربلا کو ہجرت کرتا ہے، تو کبھی مدینے سے سامرہ کو ہجرت کرتا ہے، تو کبھی مدینے سے بغداد کو ہجرت کرتا ہے، تو کبھی مدینے سے خراسان کو ہجرت کرتا ہے، تو کبھی مدینے سے قم کو ہجرت کرتا ہے. قرآن مجید کہہ رہا ہے کہ والذین ہاجروا فی سبیل اللہ. ویسے دنیا میں بہت سے لوگوں نے ہجرت کی ہے اور ہجرت کرتے آئے ہیں اور ہجرت کرتے رہے، لیکن لوگوں کی ہجرت کے مقصد کچھ اور تھے، لوگوں کی ہجرت کا ہدف کچھ اور تھا، لوگوں کا آبجیکٹو کچھ اور تھا. کوئی رزق کے لیے ہجرت کر رہا تھا، کوئی مال کے لیے ہجرت کر رہا تھا، کوئی جان بچانے کے لیے ہجرت کر رہا تھا، کوئی اچھی بستی میں ہجرت کر رہا تھا، کوئی اپرچونٹی کے لیے ہجرت کر رہا تھا، کوئی ہائر ایجوکیشن کے لیے ہجرت کر رہا تھا،
कोई सहूलतों की बस्ती और मुल्क में हिजरत कर रहा था कि फैसिलिटीज ज्यादा मिलेगी, मेडिकल फैसिलिटीज होगी, हायर एजुकेशन होगा, सिक्योरिटी होगी, सेफ्टी होगी, इमिग्रेशन कर रहा था। हो सकता है इन हिजरतों में अगर लिल्लाहियत का जज्बा आ जाए तो ये हिजरत फी सबीलिल्लाह हो जाए, लेकिन अगर कुल्ली तौर पे कोई हिजरत फी सबीलिल्लाह यानी फ्रॉम वेरी फर्स्ट डे, पहले दिन से आखिर रोज तक और कयामत तक, जहां नियत रिजाए इलाही, खुदा से कुर्ब, खुदा की मोहब्बत, खुदा की उल्फत हो, तो वो हिजरत कुछ और ही है और इस हिजरत को सबीलिल्लाह कहा जाता है। और इस हिजरत का उन्वान कुछ इस तरह से है कि जब हुसैन अपनी कुर्बानी पेश कर रहे हैं तो उस वक्त कहते भी हैं बिस्मिल्लाह व फी सबीलिल्लाह व अला मिल्लत रसूलिल्लाह। शुरू करता हूं अल्लाह के नाम से, व फी सबीलिल्लाह, और ये मेरा सबर जो, और ये मेरा जो सफर है, ये जो मेरी हिजरत है, ये जो शहादत का सफर है, अल्लाह की राह में, वाला मिल्लत रसूलिल्लाह, और मैं रसूल की मिल्लत पर। और इतना ही नहीं, हुसैन जब मदीने से निकले हैं और मक्के से निकलने लगे, मदीने से मक्के आए, 28 रजब को मदीना छोड़ा, 4 शाबान को मक्के पहुंचे, 4 शाबान से लेकर 8 जिलहज तक हुसैन मक्के में है, उमरा अंजाम दिया है, अल्लाह के शहर में है, इबादतें कर रहे हैं हरम खुदा में। उसी सफर में हुसैन ने हमको कयामत तक के लिए वो बेहतरीन तोहफा दिया है जो दुआए अरफा है, जो रोजे अरफा पढ़ी जाती है, जिसमें हुसैन ने कयामत तक के लिए बेजिहत बेहदफ जिंदगियों को एक हदफ और एक ऑब्जेक्टिव दे दिया, कहा कि जिसने तुझे पा लिया उसने क्या खोया है और जिसने तुझे खो दिया उसने क्या पाया है। मुहर्रम उसी पैगाम को आगे बढ़ाने का नाम है। और जब मक्के से निकलने लगे हुसैन, अरबी जबान का बहुत बड़ा शायर है, उनके कलाम शाहकार हैं अरबी अदब का, और जब भी मद्दाहाने अहले बैत, वफादाराने अहले बैत, शायराने अहले बैत का तस्किरा होगा तो ये जिक्र जो अबू तालिब से शुरू होगा वो फरजदक तक जरूर पहुंचेगा, फरजदक से देबिल व कुमैत से होता हुआ मीर अनीस और मिर्जा दबीर तक पहुंचेगा। फरजदक ने मौला का रास्ता रोका, सुनो अज़ीज़ो, वल्लज़ीन हाजरू फी सबीलिल्लाह, और वो लोग जो अल्लाह की राह में हिजरत करते हैं। कुरान की आयत पढ़ी, पहले हिस्से का ट्रांसलेशन किया, आइए तारीख से, वाकयात से, शवाहिद से समझाता चलूं ताकि हमारे बच्चे समझ जाएं। हुसैन का रास्ता रोका फरजदक ने, का आका न जाएगा। अच्छा, इस रास्ता रोकने में और हुर के रास्ता रोकने में फर्क है। हुसैन ने क्या जवाब दिया, हिजरत थी सबीलिल्लाह, सुनो अजीज। हुसैन जवाब देते,
ए फरजदा अना औला मन काम बिनसर दीन है फरजदा हुसैन कह रहे हैं क्या कह रहे हैं सुनो ये फरजदा से नहीं कह रहे कयामत तक हम सबसे कह रहे हैं इन मजलिसों में एक पैगाम भी है और एक मैसेज भी है अपने सुनने वालों के लिए जवानों के लिए बच्चों के लिए अजीजो मजलिस में वो बयान करो जो खुदा की किताब में है मजलिस में वो बयान करो जो नबी ने फरमाया है मजलिस में वो बयान करो जो सच्चे अहले बैत ने बयान किया है मजलिस में वो बयान करो जो हुसैन ने अपना मकसद बयान किया हमारी अपनी फिक्र का नाम हुसैनियत नहीं है अपने अल्फाज में जरूर बयान कीजिए लेकिन अहदाफ वही बयान कीजिए मकसद वही बयान कीजिए ऑब्जेक्टिव वही बयान कीजिए जो हुसैन ने बयान किया कहते अना औला मन कामा बिनसर दीन मैं औलवियत रखता हूं मुझे प्रायोरिटी हासिल है मुझे तरजीह हासिल है कि अल्लाह के दीन की मदद के लिए खड़ा हो जाऊं कयाम करूं हुसैन ने बताया दूसरे भी कयाम करें लेकिन हुसैनी कयाम और क्योंकि हुसैन की रगों में अली इब्न अबी तालिब का खून दौड़ रहा सूरमा का इसमें गिराना हुसैन कुरान मजीद नहीं कह रहा इन तंसुरुल्लाह व यंसुरकुम व युसब्बित अक्दामकुम अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे तो अल्लाह तुम्हारी मदद तेरी किताब में तू हमको हुक्म दे रहा हम नमाजों में पढ़ रहे इय्याके नअबुदु व इय्याके नस्तईन हम तेरी ही इबादत करते हैं और हम तुझी से मदद चाहते हैं तू अपनी किताब में आगे बढ़ के सूरह बकरा में कह रहा या अय्युहल्लज़ीना आमनु इस्तईनु बिस्सब्र वस्सलात ऐ ईमान वालों अल्लाह से मदद चाहो नमाज और रोजे तफासिर के मुताबिक यकीनन मुतलकन इस माना में तो यकीनन नमाज और रोजा है दूसरे माना में कहिए मोहम्मद से मदद चाहो और अली से मदद चाहो तो जब हम उससे मदद चाहें तो वो हमसे मदद चाहेगा इस इंसान से जो कमजोर है इस इंसान से जो ज़ईफ है इस इंसान के जिसकी जिंदगी का आगाज कमजोरी से जिसकी जिंदगी का इख्तिताम कमजोरी पर वो इंसान अल्लाह के दीन की मदद करेगा जो मैयत था और मैयत होगा कुंतुम अमवातन से जिसका सफर शुरू हुआ और उसके बाद जिसका सफर जो है इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन तक पहुंचा तो लेकिन उस मंजिल में कुल्लु नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत आ जाती है जो खुद कुरान मजीद में जिसके लिए खुदावंदे ताला इस इंसान की जबान से कहलवा रहा है रब्बना अमतस्नतैन व अहयतनस्नतैन परवरदिगारा तूने मुझे दो मर्तबा मौत दी दो मर्तबा जिंदगी दी उस इंसान से मदद चाह रहा है कि जिसके लिए खुद सूरह दहर में सूरह इंसान में कहा जा रहा है लम यकुन शैयन मफ़ूल यानी ये काबिले जिक्र भी है इंसान नहीं था और उस इंसान से मदद चाह रहा है उस इंसान से मदद चाह रहा है कि जिसके लिए कुरान में खुदा कह रहा है खलकल इंसान ज़ईफा इंसान कमजोर पैदा किया गया उस इंसान से खुदा मदद का मुतालबा कर रहा है जिसके लिए कुरान मजीद में खुदा कह रहा है खलकल इंसान अजूला इंसान जल्दबाज वाक हुआ बेसब्रा वाक्य हुआ है इम्पेशेंट वाक्य हुआ है
जल्दबाजियों से गलती करता है, बेसब्री के सबब गलती करता है, कमजोरी के सबब गलती करता है, फॉरबियरेंस ना होने की वजह से गलती करता है, तहम्मुल ना होने की वजह से गलती करता है, जाहिल पैदा हुआ जहालत की वजह से गलती करता है। सूरह महल में उसने इस इंसान को इस तरह से डिफाइन किया, वल्लाहु अखरजकुम मिन बुतून उम्महातिकुम ला तअलमूना शैया, हमने जब तुमको तुम्हारी माओ के शिकम से निकाला तो इस आलम में निकाला तुम कुछ नहीं जानते थे, कुछ नहीं जानते थे, माँ को भी नहीं पहचानते। अगर इतना जाहिल था माँ को नहीं पहचानता ना, तो जो जवान होने के बाद भी अगर अपनी मां के हुकूक नहीं अदा करता तो मां को नहीं पहचानता। जिसकी मां बूढ़ी हो जाए और अपनी मां का ख्याल नहीं करता, अपने बाप का ख्याल नहीं करता, तो इसका मतलब है कि वो आज भी अपने मां बाप को नहीं पहचानता है। फिर कुरान मजीद ने हमारी आंखें खोल दी और उसके बाद का वजअल लकुमुस समअ वल अबसारा वल अफइदा, और हमने तुम्हारे लिए कान रखा, वल अबसार, और तुम्हारे लिए आंखें रखी, कान सुनने के लिए, आंख देखने के लिए। लेकिन कान हक सुनने के लिए है, बातिल सुनने के लिए नहीं है। यही तो मुहर्रम का और अदा का पैगाम। आंख दिए हक देखने के लिए, बातिल देखने के लिए नहीं, बातिल को फॉलो करने के लिए नहीं, बातिल के रास्ते पर चलने के लिए। अच्छा, ये तरतीब जो कुरान मजीद की है ना, कान फिर आंख फिर समझ, ये किसी शायर का कलाम नहीं है, किसी राइटर की जो है ना राइटर का आर्टिकल हो, ऐसा भी नहीं है, अल्लाह का कलाम है। तो तरतीब बहुत अहम है, ऑर्डर बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? इसलिए कि ये बच्चा जो इस दुनिया में आता है तो पहले सुनता है, फिर देखता है, और यही वजह है, यही वजह है कि शरीयत हुक्म देती है कि जब बच्चे की विलादत हो तो इधर उधर की आवाजें कान में पड़ने से पहले उसके कान में अजान और इकामत कही जाए। अच्छा, दो कान दिए गए, इधर से अजान इधर से इकामत, यानी दोनों तरफ से तौहीद जाए, रिसालत का पैगाम जाए, विलायत और इमामत का पैगाम जाए, उसके कान अजान अजीब बात है। शरी मसला है, फिक्र का है, तौज़ीह मसाइल में देख लीजिएगा। वुदू बातिल होने का जो मसला है कि जब आप वुदू करते हैं, वुदू किया, चंद चीजों से बातिल होता, उनमें से एक नींद है। तो जो फुकहा ने, उलमा ने, मराजी और मुज्तहिदीन ने जो वुदू के बातिल होने की वजह बताई कि उसमें से नींद है, तो नींद को डिफाइन किया। नींद को डिफाइन कर लो, कहते हैं वो नींद के जिसमें देखने और सुनने का होश होता है। तो जब इंसान पे गालिब नींद आती है, सुनिएगा, जब नींद गालिब आती है तो पहले आंख बंद होती है, लेकिन अभी पूरी तरह सोया नहीं है, जब तक के कान बंद ना हुए हो, कंप्लीट नींद ये है। तो यही मामला इंसान की तहरीक का भी है, हक के हवाले से भी है। तो होता क्या है कि पहले हक दिखाई नहीं देता, और जब दिखाई भी ना दे तो हक आवाज दे, तो हक की आवाज सुनाई भी नहीं देती, तो ऐसा इंसान गाफिल होता है और हक को ना देख पाता है और ना सुन पाता है। और जब ये भी नहीं होता, अगला मरहला जो कुरान ने कहा था, वजअल लकुमुस समअ वल अबसारा वल अफइदा, अल्लाह ने तुम्हें, ये भी रिस्क है अल्लाह की तरफ से, अजीम तरीन रिस्क।
तुम्हें समाहत दी, तुम्हें बसारत दी और तुम्हें दिल दिया ताकि तुम समझो, गौर करो, फिक्र करो, हक्शनासी पैदा करो। और जब हक्शनासी पैदा हो जाती है ना, तो कुरान मजीद कहता है लअल्लकुम तशकुरून, ताकि तुम शुक्र अदा करो। अब ये तीन चीजों का इर्तिबात होता है तो शुक्र होता है। मैं कुरान मजीद की उस आयत का तर्जुमा मुकम्मल कर लूं और गुफ्तगू को आगे बढ़ाऊं। हाँ, मैं वायद जो छोड़ी है वहां तक पहुंचूंगा। मैं इन तंसुरुल्लाह या नसरुल्लाह, पहले सब्जेक्ट वाली आयत। कुरान मजीद कह रहा है वल्लज़ीना हाजरू फी सबीलिल्लाह, के जिन लोगों ने हिजरत की है अल्लाह की राह में, फी सबीलिल्लाह। अजीजों, अपनी जिंदगी का मकसद अल्लाह को बना लीजिए। अपनी जिंदगी का मकसद उसकी रजा को बना लीजिए। अपनी जिंदगी का मकसद, अच्छा, जब अपनी जिंदगी का मकसद अल्लाह को बना लेता है ना और उसकी रजा को बना लेता है और कुर्बतन इल्लाह अमल करने लगता है, तो फिर उसके बाद होता क्या अजीजो? उसके बाद इंसान, रियाकारी नहीं करता, शो ऑफ नहीं करता, दिखाता नहीं है, पब्लिसिटी नहीं करता, एडवर्टीजमेंट नहीं करता। हो सकता है मैं गलत हूं, हम सबको इस्लाह की जरूरत है। और जब मैं ये कह रहा हूं तो इसका मतलब ये नहीं है कि मैं आपको कह रहा हूं, सबसे पहले अपने आप को कह रहा हूं। दुनिया में क्या अज़ाए इमाम हुसैन से बड़ी भी कोई नेमत है? दुनिया में मातम हुसैन से बड़ा भी कोई रिस्क है? दुनिया में मजलिस हुसैन की शिरकत से बड़ा भी कोई तबर्रुक है? नहीं है ना। रिस्क हसना हमारा मौजू है और हम ये दुआ पढ़ते भी हैं, कहते भी तो हैं, बार बार कहते हैं, तो आए समझ के पढ़ा कीजिए। और जब समझ के पढ़िए तो कनेक्ट हो जाया कीजिए, और जब कनेक्ट हो जाया कीजिए तो फिर उसके बाद बंदा अपने रब से कुछ इस तरह से कनेक्ट हो, अपने को भूले, उसे याद रखे। आज हमारे तमाम मसलों की जड़ और रूट ऑफ इविल ये है, हमने अपने को याद रखा है और कह रहे हैं कि उसे याद। हर अमल में हम याद हैं, वो नहीं याद है। और उसने जब हमसे कहा कुरान मजीद में, तो उसने ये नहीं कहा कि तुम अपने को याद रखो तो हम तुम्हें याद रखेंगे। तवज्जो है मेरी बात, मिस ना होने पाए। उसने ये नहीं कहा कि तुम अपने को याद रखो तो हम तुम्हें याद रखेंगे। उसने कहा फज़कुरूनी अज़्कुरुकुम, तुम मुझे याद रखो तो मैं तुम्हें याद। तो उसने क्या मुतालबा किया? हम उसे याद रखें। और जब हम उसे याद रखेंगे तो वो कहता है कि हम तुम्हें याद रखेंगे। तुम दिन के पांच वक्त याद रखो, तुम सुबह और शाम याद रखो, तुम अपनी 60 और 70 साल की उम्र में याद रखो। वो तुम्हारी 60 और 70 साल की उम्र में याद रखेगा, नेमत देगा, फज़्ल होगा, एहसान होगा, रिस्क की फरावानी होगी, सेहत होगी, शिफा होगी, आफियत होगी, औलाद होगी, इज्जत मिलेगी, अजमत मिलेगी, मिलेगा, मिलेगी, कमाल होगा, सब मिलेगा, आखिरत भी देंगे, कब्र भी, उसकी मंजिल को भी आसान करेंगे, कौसर पे भी सैराब करेंगे, हर जगह। यहां तुम हमें याद रखो, हर सख्ती में हम तुम्हें याद, और सख्ती में याद नहीं रखेंगे, उस सख्ती से निकाल देंगे। हमें याद रखने के साथ याद रखना जबानी ना हो, हमें जबानी और कलामी मुसलमान और शिया नहीं बनना है। वश्कुरुली वला तकफुरून, और सुनो शुक्र अदा करना कुफ्र नहीं करना। अच्छा, जो इन आयतों में जहां बार बार आपको हमको खिताब किया जाता है और उसमें कहा जाता है शुक्र अदा करना, कुफ्र ना अख्तियार करना,
मुसलमान से जब कहा जा रहा है, मोमिन से कहा जा रहा है, नमाजी से कहा जा रहा है, आजादार से कहा जा रहा है, जाहिर इमाम हुसैन से कहा जा रहा है, तो उससे ये क्यों कहा जा रहा है कि वशकुरू नहीं वला तकफुरू, शुक्र नहीं अदा करो? ये तो फिर उसके बाद तुम नाशुक्रे कहलाओगे। नाशुक्रे के लिए लफ्ज काफिर इस्तेमाल किया, काफिर ना हो जाना। तो पता चला ईमान लाने के बाद, इस्लाम कबूल करने के बाद, दीन अहमियत पे रहने के बाद अगर अल्लाह की नेमतों पर शुक्र नहीं अदा किया जाता तो ये कुफ्रान नेमत बमंजले कुफ्र है। इट इज इक्विवेलेंट टू कुफ्र। अल्लाह और जब इस मंजिल पर पहुंचता है तो खुदा फिर सूरह इब्राहिम के अंदर खिताब करके कहता है, आयत का नंबर 7 है, लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, अगर तुम शुक्राने नेमत करोगे तो हम तुम्हारी नेमत में इज़ाफा करेंगे। शायद अपनी मंजिल की तरफ पहुंच रहा हूं आज की मजलिस के लिए। अगर शुक्राने नेमत करोगे तो तुम्हारी नेमत बढ़ाएंगे, और अगर कुफ्राने नेमत करोगे तो अज़ाब शदीद। इसे नेमत की तरह से भी ले सकते हैं, लेकिन अगर नेमत की तरह से सिर्फ ले के बैठ जाएंगे तो शायद हो सकता है मुहासबा भी ना कर सके, अपने आप को चेंज भी ना कर सके। आखिर क्या बात है, मैंने अपनी इस उम्र के अंदर जो मैंने आजाद के सफर को देखा है, तो मैंने हर साल देखा कि आजादारी बढ़ी। और मैं आपको बताता हुआ चलूं, मैं 1995 में जब पहली मरतबा ज्यारत के लिए गया तो उस वक्त की कैफियत कुछ और थी। उस वक्त की कैफियत ये थी कि जब मैं 1995 में ज्यारत के लिए गया, कुछ ग्रुप थे वहां, जायरीन जितने थे उनके 4 गुना मिलिट्री की फोर्स थे। खामोशी से जाइए, ज्यारत करके चले आइए, ना मातम कर सकते थे, ना नौहा पढ़ सकते थे। मुश्किल तमाम मजलिसें हम लोगों ने की वहां। उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता वो वक्त आया कि जब सद्दाम का जवाल आ गया, फिर उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता हर साल जायरीन की तादाद बढ़ती रही, चैलेंजेस आते रहे, और इन चैलेंजेस में कई मरतबा दाइश ने कहा कि जायरीन को हम निशाना बनाएंगे। लेकिन जब ये बात आई कि निशाना बनाएंगे ना, तो मुतवक्किल वक्त ने चैलेंज किया था, एक मतलब हुसैनियों ने कहा ठीक है 2 करोड़ आए तो 2.5 करोड़ आएंगे, 3 करोड़ आएंगे, 3.25 करोड़, 3 करोड़ 30 लाख तक लोग पहुंच गए। करबला में पूरी कायनात सिमट गई। इसी तरह से मैं इस शहर के अंदर, मैं मेलबर्न की बात करूं, 2006 का अशरा पढ़ने के बाद आज 2020 का अशरा पढ़ रहा हूं, क्योंकि दरमियान में मुख्तलिफ ममालिक में जाता रहा और इस साल कोविड की वजह से यहां मौजूद। लेकिन तब भी अज़ाखाने में नहीं पढ़ रहा हूं, मोमिनीन अपने घरों में सुन रहे हैं, आजादारी हर हाल में होगी। हुसैन की अदा याद रहे जंगलों में हुई है, हुसैन की अदा मक्तल में हुई है, हुसैन की अदा जमीन पर हुई है, हुसैन की अदा आसमान पर हुई है, हुसैन की अदा मलाइक के दरमियान हुई है, हुसैन की अदा फरिश्तों की सफों में हुई है, हुसैन की अदा अंबिया की सफों में हुई है, हुसैन की अदा जमीन पर हुई है, हुसैन की अदा आसमान पर हुई है, हुसैन की अदा कजा में हुई है, बल्कि कजा के बाद में तो हुसैन की अदा कजा से पहले भी है, वक्त कजा भी है, बाद कजा भी है, हर मंजिल में हुसैन की अदा हुई, कभी नहीं रुकी। लेकिन माफी मांगता हूं, लेकिन शकर तुम लाजी तक बस, सबसे बड़ा बेहतरीन रिस्क अगर है तो अल्लाहुम मर्ज़ुकना फिर दुनिया ज़ियारत, और इस रिस्क के सबब कितने रिस्क मिलते हैं। इसी फर्श अज़ा पे सेहत मिलती है, शिफा मिलती है, कामयाबी मिलती है, दीन मिलता है, दीदारी मिलती है, औलाद मिलती है, इज्जत मिलती है। परवरदिगारा हमें इस दुनिया में हुसैन की ज़ियारत का रिश्त दे दे, आखिरत में शिफात का रिश्त दे दे। इस पे गुफ्तगू हो गया कि महमूद हम सोच भी नहीं सकते थे
इतने साल ये शान शौकत से आजादारी हुई थी, मजलिस बर्पा हो रही थी, मजालिस बर्पा हो रही थी, एक दिन में छह छह सात सात घरों में जा रहे थे और हर घर में जमे गफीर मजलिसें पढ़ रहा था, आप सुन रहे थे। इस साल अदा खाने जो है उसमें हमारा इज्तिमा नहीं हुआ। अच्छा, रजब का महीना आया, जश्न का महीना था, 13 रजब के बाद ये सिलसिले शुरू हुए, उसके बाद ये तसल्ली थी दुआ। अच्छा, रजब में भी बैठे हुए हम दुआ जो कर रहे थे कि परवरदिगार है, कोविड जो आया मुहर्रम से पहले, हाय हाय ऐसी। पर रजब में दुआ शाबान के लिए करनी चाहिए थी, रजब में दुआ शाबान के लिए नहीं कर रहे थे तो कम से कम माह मुबारक रमजान के लिए करते, नुज़ूल कुरान का महीना शाबान कदर है, अल्लाह अकबर कर रहे थे कि हो जाए रमजान। लेकिन परवरदिगारा अगर इसको कुछ बढ़ना ही है, इस सजा को हमारे लिए लफ्ज गलत इस्तेमाल कर दिया मौलाना साहब, सजा और हम गुनहगार और हम गाफिल और हम जालिम और हम जी हम क्यों करो, इसी तकबूर और किब्र और नखवत और एरोगेंस ने हमारे लिए बहुत सी मुसीबतें ईजाद कर दी। पैगंबर यूनुस तो कह सकते हैं ला इलाहा इल्ला अंता सुभानक इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन, अगर मशीयत इलाही को समझने में ताखीर हो जाए तो कहते ला इलाहा इल्लल्लाह सुभानक इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन। तरके औला हो जाए तो इब्राहिम आदम जो गिड़गिड़ा के तौबा करेंगे, माफी तो मांगे, हम क्यों मांगे। कितना बड़ा खतरा है, हम किस गलत फहमी का शिकार है। हाँ जी, एक सदा है, हरम के दरवाजे बंद हो, चाहे वो खाने खुदा का हरम हो, चाहे नबी का हरम हो, चाहे अली का हरम हो, चाहे इमाम बारगाहें और मस्जिदें हो, दरवाजे बंद हो गए हमारे। लेकिन हर एक की नजर थी मुहर्रम पर, रमजान में भी दुआ हो रही है, शबाए कद्र में हमसे लोग कह रहे हैं ना दुआ कीजिएगा मुहर्रम से पहले ये बीमारी। और इसके साथ साथ ये भी दुआ करने परवरदिगारा ये हमारी रियाकारी खत्म हो जाए, शो ऑफ खत्म हो जाए, जाहिरदारी खत्म हो जाए, हमारी कदरें बदल रही, हमारी वैल्यूज बदल रही है, हम इमोरलिटीज की तरफ पड़ रहे हैं। वो जो तहजीबी करबला हमारे घरों में थी, हमारी नस्लों में, वो खत्म हो रही है। हमारे बच्चे जिन लोगों की तरफ निगाहें डाल रहे हैं, जिन्हें रोल मॉडल समझ के देख रहे हैं, वो बच्चों के लिए बड़ी मुश्किल हो रही है, इसलिए कि वहां पर रोल मॉडल में सिर्फ मॉडल दिखाई दे रहे हैं। इस एक महीने में पता नहीं कितने लोगों के मैसेजेस आए कि मौलाना ये आप सब्सक्राइब भी कर लीजिए और लाइक भी कीजिए और लोगों को भी फॉरवर्ड कीजिए। पहले हुसैन की अदा थी, हुसैन की अदादारी क्या थी, सादगी, खुलूस, इसके उसके चेहरे पे नहीं देखते थे, बुलंद आवाज से रोते थे, गिरिया करते थे, पुराना लिबास, आज तो लिबास के ऊपर शिकन ना आने पाए, चाहे तीन पे शिकन। तो सूरत हाल ये कि ईद के मौके पर नए लिबास बने या न बने, मुहर्रम में जरूर बनेंगे। अजीजों, आवाज में सोजो गुदाज हो, साज न होने पाए, मैंने कहा ना इस्तिलाहत तब्दील हो रही, खतरनाक। आबूद हमारी इन गलतियों को माफ कर दे जो हमें इस फर्श से उठा दिया है,
हाँ मुहासबा करने का मौका दिया। ये मुहासब है, मुहासबा कभी मजमे में नहीं होता, अकेले करना। तो जो ये बेहतरीन मौका, ये भी एक नेमत है। हो सकता है सजा इतनी बड़ी हो जाती कि मुहासबे का भी मौका ना मिलता, सजा इतनी बड़ी हो जाती मुहासबे का भी मौका ना मिलता। इसलिए याद रहे, हम कई मरतबा कहते हैं मसलहत का तकाजा है। अजीजो मसलहत नाम है खुदा की मर्जी के मुताबिक किए जाने वाले अमल का, मुआशरे की मर्जी के मुताबिक किए जाने वाले अमल का नाम मसलहत नहीं है। कुरान की जबान में से निकलना और उसे निकल, मेरे निकलने का मकसद फसाद का खात्मा है। फरज़ इसलिए कि देखें हजरत शुएब की उम्मत में 100,000 लोगों पर अल्लाह ने अज़ाब भेजा था, गुनहगार 40,000 थे, 60,000 पे अजाब आ गया। जो गुनहगार नहीं थे, मजहबी भी थे, रिलीजियस भी थे, पायस भी थे, राइटियस भी थे, प्रैक्टिसिंग भी थे, सब कुछ थे, अपना काम करते हैं, अपने आप से मतलब, क्यों दूसरों के मामले में पड़े हैं? दीन के मामले में, अमर बिल मारूफ के मामले में, नहीं अनिल मुनकर के मामले में डर लगता है दुश्मनियां पैदा हो जाएंगी, दोस्त खो देंगे, तनहा हो जाएंगे। अजीजो यहां तनहा होना इतना खतरनाक नहीं है जितना कयामत के दिन तनहा होना खतरनाक है। मुनाजात अमीरुल मोमिनीन के भी वो अल्फाज है, कुरान मजीद में दो मुकाम पर आया, या कयामत के दिन काफिर और मुजरिम ये कहता नजर आएगा कि काश पूरी कायनात मेरी मिल्कियत होती और ये सब कुर्बान करके मैं अपनी नजात पा लेता। कल नजात का पाना इतना मुश्किल है और आज नजात का पाना कितना आसान है, तो इस नजात को खोइए नहीं। लाइक सब्सक्राइब मार्केटिंग, इन अल्फाज को, इन अल्फाज को खत्म कीजिए। इखलास, बंदगी, वाबस्तगी, खुलूस, कुर्ब, रिजाए खुदा, रिजाए नबी, रिजाए हुसैन, ईसा, कुर्बानी, तरबियत, तज़किए नफ्स, तहजीबे नफ्स, तदबीरे मंजिल, इलाही रास्ता, हुसैनी रास्ता, इस तरह मंजिल पाने की कोशिश की जाए। मार्केटिंग के लफ्ज कहां से आ गए हमारे? इन्हें ऐड कीजिए, ये चीज कीजिए, तो इससे हम लोगों को फॉलोअर ज्यादा मिल जाएंगे। अल्लाह अकबर। कभी नूह की तबलीग में देखा आपने, कभी रसूल की तबलीग में देखा? फॉलोइंग का मतलब क्या है? आप और हम अपने फॉलोअर ना पैदा करें, हम मिलकर अपने साथ हुसैन के फॉलोअर तैयार करें। ये शोर तो हुसैन का रास्ता रोकने वाले हुर में भी था कि अपने आप को फॉलो नहीं करवाना है, अपने बच्चे को, अपने बेटे को, अपने गुलाम को, सबको लेकर जाना है हुसैन को फॉलो। क्योंकि वमन युति रसूल फकद अता अल्लाह, जिसने रसूल की इताअत की उसने अल्लाह की इताअत की। पैगाम सख्त है लेकिन हम सब के लिए। आदमी किसी बिजनेस में फेल होता है, तनाई में सोचता है कि फेलियर की वजह क्या है। इमिग्रेशन के अंदर एप्लीकेशन लॉन्च की और उसके बाद रिजेक्ट, तनहाई में सोचता है, गौर करता है कि एप्लीकेशन में कहां से गलती रह गई थी, उसके बाद दोस्तों से, एक्सपर्ट से मशवरा लेता है, वहां से बात करता है। फैमिली इश्यूज पैदा हो गए, घर में झगड़ा हो गया, जिसको एहसास हुआ कुछ देर के लिए बैठा गौर करता है कौन सी गलती होगी जिसकी वजह से मेरी बीवी नाराज है, क्या मेरा शोहर नाराज है, क्या मेरे बच्चे नाराज है। तो अपने अपने घरों में जब मजलिस सुन रहे हैं ना, मातम करने के बाद कुछ देर के लिए बच्चों के साथ बैठेंगे, हम तस्किया करेंगे, अपना सोचेंगे, मुहासबा करेंगे, वो कौन सी बात है कि जिसकी वजह से हमारे लिए अदाखानों के और हरम के दरवाजे बंद हो गए। मैंने कहा ना, मैं इंशाल्लाह ये दुआ के कुछ फिक्र पढ़ना चाहता था, अब इंशाल्लाह कल ही पढ़ूंगा। अजीज़ो दीन की राह में सबकत होनी चाहिए,
आगे बढ़ने के बाद पीछे मुड़ के देखिए दो, मैंने कहा ना अमर बिन महरूफ, पीछे मुड़ के देखिए, इसलिए पीछे मुड़ के ना देखिए कि हम इतने आगे आ गए हैं वो इतना पीछे रह गया है। तकब्बुर के लिए ना हो, घमंड के लिए ना हो, फिर किस लिए हो कि हम आगे बढ़ गए, जो पीछे रह गए उन्हें भी वक्त के हुसैन के काफिले में शामिल करवाना है, साथ ले जाना है। अजीजो, इस राह में सबकत की जाती है, आगे बढ़ते हैं, लेकिन इस आगे बढ़ने का मतलब शोहरत नहीं है, पब्लिसिटी नहीं है, एडवर्टाइजमेंट नहीं है। इस पैगाम को आइए खुलूस के साथ पहुंचा दें। जनाबे सैयदा ने जो रोजे रखे थे और उसके बाद जो तीन दिन फकीरों को रोटियां दी गई थी, उसमें क्या कहा था अहले बैत ने? अच्छा, ये फातिमा के अल्फाज नहीं थे, क्योंकि कुरान मजीद जमा का सीगा इस्तेमाल कर रहा है, यानी पंजतन हम आवाज थे। कौन पंजतन? यानी अली, फातिमा, हसन, हुसैन और एक फरिश्ता। इन्नमा नुतइमुकुम लिवजहिल्लाह, हमने जो रोटियां दी हैं मिस्कीन को दी, यतीम को दी, असीर को दी, देने वाले को देने के बाद कहते हैं हमने इसलिए खिलाया है तुम्हें, इसलिए रोटियां दी हैं अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह की रजा के लिए, और तुमसे हम बदला भी नहीं चाहते और शुक्रिया भी नहीं चाहते। ये मेरा मुझे इस वक्त नहीं है, लेकिन तेजी से आगे बढ़ते, न जजा चाहते ना शुक्रिया, इसलिए कि जजा भी अल्लाह की तरफ से, शुक्रिया भी अल्लाह की तरफ से होगा। और जब ये नियत हो जाती है, हम पूरी जिंदगी शिकायत करते रहते, उसने शुक्रिया नहीं अदा किया, उसने बदला नहीं दिया, अल्लाह के बदले से बड़ा कोई बदला नहीं हो सकता, अल्लाह के तशक्कुर से बड़ा कोई तशक्कुर नहीं हो सकता। काना सअयुकुम मशकूरा, तुम्हारी सही जो है काबिले शुक्र है, वी आर थैंकफुल टू यू। हज के लिए जाते तो उसमें भी तो यही पढ़ते हैं ना कि ये सही मशकूर हो जाए, ये अमल कबूल हो जाए, मबरूर हो जाए, गुनाह माफ हो जाए। अल्लाह के पास चेहरा तो नहीं, इस वजह का क्या मतलब है? कहा तेरी रजा, तेरी मर्जी, तेरा प्लेजर, तू राजी हो जाए। इन्ने वजह तो वजह ही नहीं लगी फतर समावत वाला, मैंने तेरी तरफ तवज्जो की। आप अंदाजा लगाइएगा, सबसे ज्यादा जब इंसान की तवज्जो खुदा की तरफ होती है, उस वक्त होती है जब वो हुसैन की अदा में आ जाता है और फर्शे हुसैन पे बैठ जाता है, इसलिए जो हुसैन ने सब कुछ दे दिया और उसके बाद तवज्जो इलाहुल्लाह। क्यों सिर्फ अल्लाह की वजह? इसलिए कि ये वजह दुनिया के जितने वजह जो चेहरे हो, मैं अंबिया और अइमा और अहले बैत की नहीं बात कर रहा हूं, याद रहे क्यों वजहिल्ला होना चाहिए हमारा? इसलिए क्योंकि बकिया चेहरे फानी है, ये चेहरा बाकी है, बकिया चेहरे जलने वाले हैं, ये चेहरा वो है कि जिस चेहरे को, जिस चेहरे को खुदा ने खुद का ऐसा बाकी चेहरा, कुल्लु मन अला फान व यबका वजह रब्बका जिल जलाल वल इकराम। तो किसी ने साजिद आले मोहम्मद इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से पूछा, मौला ये वजहुल्लाह से मुराद क्या है? ये अल्लाह का चेहरा, क्या अल्लाह के लिए जिस्म जिस्मानियत है? तो मेरा मौला जवाब देते, नहनो वजहुल्लाह, हम वजह खुदा। अल्लाह अकबर, अगर साजिद आले मोहम्मद से इस आयत की तफसीर ना पूछी गई होती तो हम कयामत तक समझते सिर्फ अली वजहुल्लाह है, लेकिन साजिद आले मोहम्मद ने बताया अली भी ये वजहुल्लाह है, हसन भी वजहुल्लाह है, हुसैन भी वजहुल्लाह है, इमाम सादिक भी वजहुल्लाह है, इमाम ज़माना भी वजहुल्लाह है। अल्लाह नहनो वजहुल्लाह, सड़ने वाले चेहरे नहीं, गलने वाले चेहरे नहीं, जलने वाले चेहरे नहीं, हाकिम का चेहरा, बाकी का चेहरा, रब का चेहरा, या वो चेहरे जो कायनात में शिफा है और आखिरत में शिफात करने वाले, वो चेहरे जो नुमाइंदा इलाही है। जब ये रोटियां दी ना, मदीने में ऐलान नहीं किया गया था कि हम रोटियां दे रहे हैं, खुदा की रजा के लिए हुआ तो खुदा ने कुरान की आयत भेज दी, कयामत तक के लिए ऐलान मिन जानिबिल्लाह हो गया। अरे अंगूठी दे दें तो अल्लाह ऐलान करे, अहले बैत मवाहले के लिए आए तो अल्लाह ऐलान करे, तो
अगर अल्लाह के लिए होता तो अल्लाह का, और अल्लाह की किताब हमेशा अल्लाह का ऐलान, लोगों के लिए ऐलान ना करिए, लोगों में ना बताइए कि मैंने ये किया था। क्यों? सुनिए, बहुत सख्त लफ्ज है, माफ कीजिएगा। किसी भी मौके पर रसूल से लेके इमाम हुसैन और इमाम जमाना तक, किसी भी इमाम ने किसी अमल के बाद लोगों को अपने अमल का गवाह नहीं बनाया है। जुमला और आगे बढ़ेगा। हाँ, कुरान जरूर कह रहा है कि तुम्हारे अमल का गवाह खुदा है, रसूल है और इमाम है और अल्लाह के फरिश्ते, इनकी गवाही काफी नहीं क्या तुम्हारे लिए? अजर देने वाला गवाह, शिफात करने वाले गवाह, यानी कौसर पिलाने वाले गवाह, कब्र में आके तुम्हारी मदद करने वाले गवाह, इन्हीं की तो जरूरत है, ये गवाह तुम्हारे वाले। हाँ, मैंने देखा कि दुनिया में कुछ लोगों ने गवाहियां ली हैं। किस तरह से? करबला में जो सुबह आशूर हमारे साथ ने तीर चलाया ना, तो उसे खुदा से इनाम नहीं लेना था, उसे यजीद से इनाम लेना था। और उसके बाद एक मरतबा तमाम लोगों को बुलाया, यजीदी लश्कर को हमारे साथ के साथ जुड़ते, कहा देखो गवाह रहना, पहला तीर मैंने चलाया, अमीर से इनाम मिला, उसके बाद तीरों की बारिश हुई। तो ये उमर सात का अमल है कि अपने अमल पे अपने जैसे लोगों को, फासिकों, फाजिर लोगों को, गुनहगार लोगों को गवाह बनाया जाए। लेकिन जो अंबिया और अइमा की सीरत है और अहले बैत के चाहने वालों की सीरत है, अपने अमल को खुलूस के साथ किया जाए, अल्लाह को गवाह बनाया जाए, और गवाह बनाने के बाद भी इस खौफ के साथ हमें रहना चाहिए, पता नहीं कबूल हुआ या नहीं हुआ, पता नहीं कबूल हुआ या नहीं हुआ, पता नहीं कबूल हुआ या नहीं। अजी तो इस कैफियत के साथ अपने मैटर को, अपने अमल को बेटर करता रहे, और उसके बाद कहे रब्बना तक़ब्बल मिन्ना, माबूद तो कबूल कर ले, माबूद तो कबूल कर ले, माबूद तो कबूल कर ले, मेरे अमल में कोताही है, मेरी क़िरात में नक़्स है, मेरे अल्फाज दुरुस्त नहीं है, माबूद कबूल कर ले, क्योंकि तू सुनता है, तू जानता है। तो इस तरह अमल करो, इंशाल्लाह रियाकार की अलामत के ऊपर ये गुफ्तगु तमाम करो, इंशाल्लाह करो। मौला रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मौला कायनात अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम से एक सिटिंग के अंदर मोमिन की अलामत बता रहे हैं, मुनाफिक की अलामत बता रहे हैं, मुखलिस की अलामत बता रहे हैं, आलिम की अलामत बता रहे हैं, जाहिल की कैरेक्टरिस्टिक बता रहे हैं, जाहिद की कैरेक्टरिस्टिक बता रहे हैं, आबिद की कैरेक्टरिस्टिक बता रहे हैं, मुत्तकी की कैरेक्टरिस्टिक बता रहे हैं, सबकी जो कैरेक्टरिस्टिक बता रहे हैं, तीन तीन कैरेक्टरिस्टिक चार चार बता रहे हैं, उसमें रियाकार की जो शो ऑफ करता है उसकी कैरेक्टर, और जो उसकी कैरेक्टरिस्टिक बयान करते हैं रसूल खुदा, तो कहते हैं अली जो रियाकार है, जो शो ऑफ करता है, जो प्रिटेंड करता है, उसकी तीन अलामतें। पहली अलामत ये कि जब वो नमाज पढ़ता है तो अपने रुको सज्जे को जल्दी जल्दी अंजाम देता है, मैं सोच छोड़ती है, अब जल्दी जल्दी रुको सज्जा ना कीजिएगा। इसलिए भी क्योंकि नमाज बातिल हो जाएगी, शरई मसला भी है, और नमाज की और इबादत की रौनक और इबादत का वजन है जब रुकू बड़ा हो और सजदा पूरा हो। फिर उसके बाद दूसरी अलामत यह है कि जब लोगों को देखता है तो बहुत एक्टिव हो जाता है, बिल्कुल, और जब तनाव होता है तो वो काहिल होता है, लेजी होता है। तो अगर मैं अकेली हूं, अकेले हूं और मातम कर रहा हूं, इस तरह कर रहा हूं, और चार लोगों को देखने के बाद मेरे हाथ ज्यादा ऊंचे हो जा रहे हैं, तो इसका मतलब ये है ये फातिमा के लिए नहीं हो रहा है, ये हमारे आसपास में हम जैसे लोगों के। अगर नमाज
जल्दी जल्दी पढ़ी जा रही है, करात और तजवीद का ख्याल नहीं किया जा रहा है, लेकिन जैसे ही किसी को महसूस किया कि पास में है तो फिर उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तो इसका मतलब ये है कि ये अल्लाह के लिए नहीं है, कुर्बतन इल्लाह नहीं है, बल्कि जो बाद लोग नियतें करते हैं, आज भी एक बच्चे ने पूछा कुर्बतन इल्लाह, तो ये कुर्बतन इल्लाह है अल्लाह के अलावा सबसे करीब होने के लिए। तन्हाई में बिल्कुल काहिल हो जाता है, खुदा करे ऐसा ना। तो मुहासिबा करें, और मुहासिबे का उसने वक्त दिया, उसका शुक्र अदा कर दिया और अल्लाह से माफी मांगी, कहीं परवरदिगार हमें माफ कर दे कि हमसे कौन सी वो कोताही हो गई। क्यों मैं कह रहा हूं, सुन रहे हो, इसलिए क्योंकि मासूम से किसी ने पूछा, मौलाए कायनात से किसी ने पूछा कि मौला ये बताइए कि हमें कैसे पता चले कि हमारी इबादत कबूल हुई है। तो इमाम फरमाते हैं कि अगर एक इबादत के बाद दूसरी इबादत की तौफीक मिले तो इसका मतलब है कि पिछली इबादत कबूल हुई है। फिर उसके बाद एक और सवाल मौला से किया गया था, इस सवाल का जवाब और मैं मसाइल पर पहुंच गया। मौला से पूछने वाले ने पूछा, मौला ये बताइए हम कैसे समझें जब मुसीबतें और सख्तियां और आजमाइश और इब्तिला आती, हम कैसे समझें ये मुसीबत है या इम्तिहान है। इमाम ने फरमाया अगर उस सख्ती के बाद तुम दीन से दूर हो रहे हो तो ये अजाब है, लेकिन अगर दीन के करीब हो रहे हो तो इसका मतलब ये आजमाइश और इब्तिला है। तो जो पिछले साल के मुकाबले में इस साल ज्यादा हुसैन से करीब हो जाए, हुसैन शनासी पैदा हो जाए, अपने बच्चों को हुसैन शनासी दीजिएगा तो इंशाअल्लाह ताला इस सजा को जजा में तब्दील कर सकते हैं। हाँ जी, मुहर्रम का चांद नमदार हो गया। अभी सिद्दीक़ जाफर साहब का शोरा आफाक का नाम आपने सुना, के मुहर्रम के चांद तो बदली में चला जा, अल्लाह 1442 का मुहर्रम शुरू हो गया, कायनात अदा खाने में तब्दील हो गई, हुसैन की फर्श अदा की गई। हाँ अजीजो, आज की रात हुसैन की मदीने से रुखसत पड़ेगी। पहली मजलिस में कुछ गोशे पड़े थे, दूसरी मजलिस ये है उससे हटकर कुछ गोशे। हुसैन को जब गवर्नर मदीना ने तलब किया और उसके बाद उसने मुआविया की मौत की खबर दी और उसके बाद यजीद का पैगाम सुनाया कि यजीद ने बैत का मुतालबा किया है, हुसैन अपने साथ बनी हाशिम के जवानों को ले, सलाम हो उस कायनात के ताकतवर तरीन इंसान हुसैन पर, शुजा तरीन इंसान हुसैन पर, कि जिसने ताकत रखते हुए हुरमत मदीना का ख्याल किया, हुरमत मक्का का ख्याल किया। जवानों से कहा कि तुम बाहर रहना, मैं अंदर जाता हूं, मेरी आवाज बुलंद हो तो तुम अंदर चले आना। मुजाहरे ताकत जाहिरी तौर पर किया तो जाता है लेकिन सर नहीं उतारे जाते, लोगों को कत्ल नहीं किया जाता। इमाम ने इन्ना लिल्लाह के अल्फाज के और उसके बाद का बैत का मामला है जिनकी रोशनी में गुफ्तगू होगी। मरवान जैसा जालिम और फासिक वहां मौजूद था, उसने कहा वलीद अगर ये चलेगा हुसैन तो तेरे हाथ में नहीं आएंगे। नाउज़ुबिल्लाह, अला याल्लाह, ये सुनना था, एक मरतबा शेर खुदा के बेटे को चला गया और उसके बाद कहा कैसी बात करता है तेरी ये मजाल, हुसैन का कहना था अब्बास और अकबर और कासिम जवाना ने बनी हाशिम तलवारें लेके अंदर आ गए, हुसैन ने कहा अभी वक्त नहीं आया। अब उसके बाद हुसैन ने जैनब को खबर दे दी कि अब हमें मदीना छोड़ना है, अब्बास सफर की तैयारियां,
अब्बास सफर की तैयारी करो। अब जो सफर की तैयारी करो तो इस तरह से कि अब नाके तैयार हो गए, बस सवारियां तैयार हो गई, उसपे महमिले लगा दी गई, उसपे पर्दे लगा दिए गए। अल्लाह पर हुसैन कुर्सी पे बैठे हुए, अजीजो हुसैन कुर्सी पे बैठे हैं, बैतुल हुसैन है। मैं एक मरतबा बीबियां निकल रही है, एक बीबी निकली, अकबर आगे बढ़े, उस बीबी को सवार कराया। बीबी कौन है? अरे ये बीबी अकबर की माँ लैला है, अकबर ने सवार करा दिया। तो उसके बाद एक बीबी और निकली, अब ये बीबी निकली तो कासिम आगे बढ़े। अरे ये कौन है? ये बेवा इमाम हसन है, जनाबे उम्मे फरवा। कासिम ने माँ का बाजू थामा, माँ को सवार करा दिया। अब उसके बाद एक बीबी और निकली, ये बीबी कौन है अजीजो? बड़े इंतजार के साथ, अरे ये छोटी बेटी है फातिमा की, जनाबे उम्मे कुलसूम है। मैं एक मरतबा अब्बास पढ़े, अब्बास ने उम्मे कुलसूम का बाजू थामा, क्योंकि अब्बास तो उम्मे कुलसूम के फिदिया भी तो बने थे। मैं एक मरतबा सवार करा दिया, अब एक बीबी निकली, अल्लाह अकबर, अरे सर से पांव तक चादर में, अरे सर से पांव तक चादर में ये बीवी है। अब जब ये बीवी निकली ना, तो अब्बास अपनी जगह से दौड़े, अकबर अपनी जगह से दौड़े, कासिम अपनी जगह से दौड़े, पर रावी कहता है हुसैन ने भी अपनी कुर्सी छोड़ी। अब मेरी समझ में नहीं आया कि कौन निकल रहा है कि जिसके लिए हुसैन भी दौड़े, अब्बास भी दौड़े। पर एक मरतबा अब्बास झुके, पर जैनब आगे बढ़ी, हुसैन ने बाजू थामा, जैनब को सवार कर दिया। जैनब सवार हो गई। मैं कहूंगा मौला का हुसैन, अरे जब मदीने से निकली जैनब तो इतने तुझको एहतिशाम के साथ कि अब्बास थे, अकबर थे, कासिम थे, हुसैन से सवार कराने के लिए। भाई 11 मुहर्रम को जब ये जैनब चलने लगी, बाजी जो रबाब है, दीगर बीबियां, इन सब को तो जैनब ने सवार करा दिया। लेकिन अब जब जैनब की बारी आई, वो जैनब ने एक मरतबा मक्तल का रुख किया। अरे जहां अब्बास गिरे थे आवाज दी, ए भैया अब्बास, अरे बहन जा रही है, क्या नहीं आओगे? उसके बाद एक मरतबा जैनब ने मक्तल का रुख किया, जहां अकबर ने एड़िया रख ली थी, ऐलान करे अकबर आओ, अपनी पुपी को सवार नहीं कराओगे? पर उसके बाद जैनब ने नशेब का रुख किया, जहां जैनब का माज आया, बस एक गर्दन से जबा किया गया था, ए भैया हुसैन, अपनी गरीब बहन को सवार नहीं कराओगे? अल्लाह अकबर, कोई न था। अरे हाँ, एक मजलूमियत असरे आशूर की थी, जा हुसैन को सवार जैनब ने कराया। एक मजलूमियत बहन की 11 मुहर्रम को थी, जा सैयद सज्जाद ने फूफी को सवार करा। जज़ाकुमुल्लाह खैरा। ये काफिला चला मदीने से चला मक्के होता हुआ, अब जो करबला के लिए जाने लगा तो रास्ते में बाजी जाने ग्रामी चंद जुमले, बाजी जो हुसैन कूफे की तरफ बढ़ रहे हैं, लोगों से खबर ले रहे हैं। आने वाले ने बताया, अरे मुस्लिम का बड़ा शानदार इस्तकबाल हुआ, 18,000 लोगों ने बैत की है, 18,000 लोगों ने मुस्लिम के पीछे नमाज पढ़ी है। बाजी लो हुसैन ने कहा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। बाजी जाने ग्रामी आगे बढ़े, किसी और से पूछा तो आने वाले ने बताया अब इब्ने ज़ियाद पहुंच गया है, अरे खुदा मुस्लिम की खैर करे। एक मरतबा फिर पूछा तो पूछने पर पता चला मुस्लिम अकेले रह गए। फिर किसी ने बताया जंग हो रही थी, एक आने वाले ने बताया अरे जब मैं चला तो मुस्लिम को शहीद कर दिया गया था, मुस्लिम का सर दारुल इमारा पे लटका दिया गया था, लाश अरे कूफे की गलियों में खींची जा रही थी। हुसैन ने एक मरतबा यदी में मुस्लिम को बुलाया, आगोश में बिठाया, अरे जो भतीजी भी थी भाजी भी थी गोशवारे बिनाए, कहां से तेरा बाप हुसैन है? बच्ची के सर पे हाथ रखा, बच्ची ने कहा बाबा, ए मामू, क्या मेरा बाबा खैरियत से तो है? अरे इस तरह की रफ्तार, अरे इस तरह का सुलूक तो यतीम बच्चों से होता, हुसैन संभाल न सके। कहा बेटी आज से तेरा बाप मैं हूँ। मैं कहूंगा यहाँ का हुसैन, अरे जरा करबला में असरे आशूर आइए, जैनब यतीम हो गई है, लेकिन शान ए गरीबा, अरे कोई तमाचे मारता, अरे कोई तालियां ने मारता, बच्ची बिलख बिलख के हो रही, बाबा मदद को पहुंची है, चचा मदद को पहुंची है। जजाकल्लाह खैरल जजा व हसनल जजा।
हाँ जी दो हुसैन कूफे से होते हुए करबला पहुंच गए। मैं आखिरी चंद जुमलों की तरफ, वो जुमले ये इसलिए कि हुसैन करबला की तरफ रवाना हो रहे हैं। मैं मदीने से रुखसत थी ना, मैं मदीने में खत्म करना चाहता हूँ। अरे जब मदीने से चलने लगे अजीजो, तो हुसैन की बेटी फातिमा सुहरा ने हुसैन से असगर को मांगा। पहली मजलिस में मैं वो रवायत नकल कर चुका, मैं रिपीट नहीं करूंगा। लेकिन जब ये काफिला वापस आया अजीजो, तो मैं एक मर्तबा बशीर इब्ने जज़लम ने खबर दी, या अहला यसरब ला मकाम अलैकुम, ए मदीने वालों, मदीना रहने के लायक नहीं रहा, नबी का नवासा, अरे प्यासा और भूखा शहीद कर दिया गया। फातिमा सुग्रा को खबर मिली, असा के सारे चली। आखिरी दो तीन जुमले, यहाँ तक के जहाँ बीबियां कयाम कर रही थी शहर मदीना के बाद, वहां पहुंच गए कि बीबी की गोद देख रही। उम्मे कुलसुम ने देखा फातिमा सुग्रा आई, कभी भी किसे तलाश करी, कभी भी अम्मा मेरा असगर दिखाई नहीं देता। एक मरतबा उम्मे कुलसुम ने कहा, ए बीबी असगर करबला ने फरमाया कि لبيك يا حسين لبيك يا حسين.